समुद्र में डूबा शंघाई डूबती नाव में परिवार के सदस्यों का स्वागत है। जी में आकर समुद्र स्कार देखे। हालांकि यह काम कुछ थका देने वाला है, लेकिन आमदनी बढ़िया है। मैं इसे लगातार जारी रखूंगा। लाउटियान साथ में कुछ करने के लिए सोच रहा है। सभी जानते हैं कि मैंने नई गर्लफ्रेंड बनाई है ना? उसकी बातों में दम है। बहुत मेहनत करनी पड़ेगी ताकि उससे बेहतर हो सकूं। मेरी गर्लफ्रेंड कहती हैं कि जो पुरुष गुलामी जैसे काम करते हैं वे अच्छे होते हैं, लेकिन मुझे यह सच नहीं पता। दोस्तों, आप क्या सोचते हैं? आज काम पूरा हो गया। अब मुझे लगता है कि मुझे कहीं जाकर अपने आप को फिर से सेट करने की जरूरत है।